Hi everyone, welcome to Unacademy YouTube. Please let me know whether I'm visible and audible. Yes, visible and audible. All right. Good afternoon, everyone. So today is part 6 of the Super 500 MCQ series. And yes, visible and audible. Okay. So those of you who have not yet attended the first 5 sessions of these 500 MCQ series and you have missed those sessions, I just want to tell you people that all of these you can find on my YouTube. Mera jo YouTube channel hai, Antara Squad. उसके प्लेलिस्ट को अगर आप लोग ओपन करेंगे, इन दैट प्लेलिस्ट यू विल फाइंड अ स्पेसिफिक प्लेलिस्ट नोन एज 500 एमसीक्यू सीरीज. और अगर आप लोगों ने मिस किया है वो सेशंस आप लोग सारे वहां पे देख सकते हैं. एंड ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू चेक द कॉमेंट सेक्शन, बिकॉज काफी टाइम में काफी सारे अगर करेक्शन हो मैं कॉमेंट सेक्शन में बता देती हूँ. सो प्लीज डोंट फॉरगेट टू सी दैट लेटर इफ यू पीपल हैव मिस्ड एनी ऑफ दीज सेशंस बिफोर. यस, एंड दोज ऑफ यू हु आर इन माई क्लास फॉर द फर्स्ट टाइम, माई नेम इज अंतरा चक्रवर्ती. I'm your Unacademy educator for sociology, India's top educator for sociology. This is my Telegram channel @ Antara Chak. Please follow this channel so that you get updates regarding all the free classes as well as the free foundation class PDFs. Just to remind you people that my Unacademy Plus new batch on sociology has already started, where I teach the whole syllabus. So those students who wish to join, you can do so now. Also, the prices of Unacademy Plus subscription are going to go high very soon. So it's better if you people join before that. You need to go to Unacademy, select NTA UGC NET, and you need to select Plus subscription, the number of months you want to take your subscription for, the referral code Antara Chak, which will give you a 10% discount. Yes. So with this, I think all the students who want to join the class have already joined. So let us start with the session without any delay. The first question that we have here, again, unfortunately, we don't have the Hindi medium of these questions. So in case you people have any doubts with these questions, you can always ask me. I will try and explain them in Hindi. Clear? The first question is, people in all societies continue to move up and down in status scale. What is this process known as? Sare societies mein log either apne social status mein upar jate hain ya fir niche jate hain. Very easy question. We call this social mobility. Very good. Do not go with the marked answers. I'm repeating. ये किसी और का question paper है जिन्होंने question answers marked किए थे. So सारे यहाँ पे सही होंगे. Not necessary. The correct answer is social mobility. Yes. Very good. Next. हम लोग social stratification के chapter में Melvin M. Tumin के theory को पढ़ते हैं. Now Melvin M. Tumin ने social stratification के कुछ processes बताए थे. You have to tell which of these is the correct form of Melvin Tumin's social processes. Basically उन्होंने हमें stages बताए थे society में stratification कैसे होता है. एक stage से दूसरे stage तक आपको बताना है इनमें से कौन सा stage correct है. Very good. Differentiation, ranking, evaluation, rewarding. The correct answer is D, R, E, R. The correct answer is this, the first option. Baki options mein jo naam likha hai, wo hame pata hi nahi hai. We have not even heard of these options. Yes? Very good. Let's see the next one. स्ट्रक्चर फंक्शनल अप्रोच जब हम स्टडी करते हैं सोशल स्ट्रैटिफिकेशन के लिए ये बोलता क्या है. सोशल स्ट्रैटिफिकेशन इज फाउंड इन डाइवर्स फॉर्म्स. सोशल स्ट्रैटिफिकेशन इज इनएविटेबल एंड नेसेसरी फॉर द सोसाइटी टू फंक्शन. देर आर कॉमन सोशल प्रोसेसेस ऑफ सोशल स्ट्रैटिफिकेशन. स्टेटसेस आर कंपेयर्ड एंड ग्रेडेड इन सोशल स्ट्रैटिफिकेशन. वेरी इजी क्वेश्चन, ध्यान से पढ़ो. स्ट्रक्चर फंक्शनल अप्रोच में हम लोग काफी सारे लोगों को पढ़ते हैं जैसे डेविस, मोर, टैलकट पार्सन्स. यस, वेरी गुड. इन सारी
लोगों को हम लोग ऑप्शन बी में रखते हैं, हु सेड दैट सोशल स्ट्रैटिफिकेशन सोसाइटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एंड इट इज नेसेसरी आल्सो फॉर द सोसाइटी टू फंक्शन. नो, वी कैनॉट पुट मेलविन ट्यूमिन इन एवोल्यूशनरी फ्रेमवर्क, वी एक्चुअली पुट हिम इन द कॉन्फ्लिक्ट फ्रेमवर्क ऑफ सोशल स्ट्रैटिफिकेशन. क्वेश्चन नंबर 275 इज आस्किंग यू द थियरी ऑफ प्रोलेटेरियनाइजेशन इज एसोसिएटेड विद विच थियरी. ये जो प्रोलेटेरियनाइजेशन का टॉपिक है, ये हम लोग कौन से थियरी के साथ अटैच करते हैं? मार्क्सिस्ट सोशियोलॉजी के साथ, स्ट्रक्चरल सोशियोलॉजी, फंक्शनल स्ट्रक्चर फंक्शनल. दिस टर्म प्रोलेटेरियनाइजेशन वी रिलेट विथ विच स्कूल ऑफ सोशियोलॉजी? वेरी इजी, द करेक्ट आंसर इज मार्क्सिस्ट. लेट्स सी द नेक्स्ट वन. क्वेश्चन नंबर 276 इज अ लिटिल लॉन्ग क्वेश्चन, सो ध्यान से इस क्वेश्चन को आपको पढ़ना है. हु अमंग द फॉलोइंग हैज मेड डिस्टिंक्शन ऑफ क्लास सिस्टम्स? क्लास सिस्टम को फ्लूइड बुलाया है, अचीव्ड बुलाया है, डिपेंडेंट ऑन इकोनॉमिक डिफरेंशियल बुलाया है, दे आर मोर इम्पर्सनल. क्लास सिस्टम को ये सारी चीजें किसने बुलाया था? विलियम एफ ऑकबर्न, पास्कल जिसबर्ट, एंथनी गिडेंस, मैक्स वेबर. ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ो. यस, वेरी गुड, यस वेरी गुड. क्लास सिस्टम को फ्लूइड, अचीव्ड, इकोनॉमिक डिफरेंशियल्स पे डिपेंडेंट है और इम्पर्सनल भी बुलाया था. रीड इट वेरी केयरफुली गाइज. ओके, आई कैन सी दैट मैक्सिमम स्टूडेंट्स आर गोइंग विथ वेबर, बट आई हैव अ लिटिल डाउट इन दिस. मुझे नहीं लगता ये वेबर होगा, बिकॉज वेबर ने क्लासेस को इकोनॉमिक डिफरेंशियल्स पे तो बोला था, बट ही ऑल्सो फोकसेस इक्वली ऑन स्टेटस. बट देन आउट ऑफ दीज ऑप्शन आई डोंट थिंक इट्स एंथनी गिडेंस आइदर, बिकॉज एंथनी गिडेंस के क्लास के डेफिनेशन बहुत अलग है. सो आई थिंक आई एम ऑल्सो गोइंग विथ मैक्स वेबर. इन केस देर आर एनी चेंजेस इन द आंसर आई लेट यू नो. बट येस, क्लास सिस्टम्स इज मोर इम्पर्सनल रिलेटिंग टू द थियरी ऑफ ब्यूरोक्रेसी, more implying that the answer should be Weber, but just in case there is a change in answer, I'll let you know. Yes, also in the last class, the questions that we solved, there is a correction in that question jo main aap logo ko bataungi. I don't know if you people recall kal ke class mein jo question number 159 tha, मैंने वो चीज़ कमेंट सेक्शन में करेक्ट कर दिया था, बट मुझे पता नहीं कितने स्टूडेंट्स ने देखा. 159 ने पूछा था कि जो हमारा एक्सप्लोरेटरी रिसर्च होता है उसका दूसरा नाम क्या होता है, इफ यू पीपल रिकॉल. सो मैंने ये करेक्ट किया है ऑप्शंस में. एक्सप्लोरेटरी का दूसरा नाम होगा फॉर्म्यूलेटिव, नॉट डिस्क्रिप्टिव. आई होप यू पीपल रिकॉल कल का जो क्लास आप लोगों ने अटेंड किया था. जस्ट इन केस अगर नहीं याद है, मैंने मेंशन कर दी है, क्वेश्चन नंबर 159 था, एक्सप्लोरेटरी का दूसरा नाम क्या होता है, और ऑप्शंस में फॉर्मुलेटिव, डिस्क्रिप्टिव और भी बहुत सारे इस तरीके के ऑप्शंस थे. करेक्ट आंसर विल बी फॉर्मुलेटिव. ओके, वेरी गुड. लेट अस सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. ये किसने कहा था कि क्लास अगर धीरे धीरे हेरिडिटरी हो जाता है तो वो एक तरीके का कास्ट बन जाता है? दिस इज अ वेरी फेमस डेफिनेशन. मेरे डेफिनेशन की फाइल में भी आपको मैंने कराया था लास्ट टाइम. लेट मी सी हाउ मेनी ऑफ यू रिकॉल. अगर क्लास हेरिडिटरी हो जाता है तो फिर उसे हम लोग कास्ट बुलाना शुरू कर देते हैं. दो स्टूडेंट्स हु हैव नॉट अटेंडेड माई की वर्ड्स क्लास ऑन कास्ट दैट इज फ्रीली अवेलेबल ऑन यूट्यूब, यू विल नॉट बी एबल टू गिव द करेक्ट आंसर. ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ो. अगर क्लास हेरिडिटरी बन जाता है वो कास्ट बन जाता है. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज सी एच कूली, नॉट डी एन मजूमदार, नॉट रॉबर्ट प्रिस्ले, नन ऑफ दीज. द करेक्ट आंसर इज सी एच कूली. क्लियर. नेक्स्ट, I have a class on YouTube known as Key Definitions and Quotations on Caste. ये YouTube में है, आप लोग जरूर वो देखना. Caste, Family, Marriage पे मैंने एक पूरा quotation का class लिया था. So those students who have not watched them, please watch. Clear? Next question. इनमें से किसने बोला था कि पहले कास्ट सिस्टम में वर्टिकल सॉलिडारिटी हुआ करता था, आजकल हॉरिजॉन्टल सॉलिडारिटी हो गया है? टी एन मदान, एम एन श्रीनिवास, जी एस गुड़े, जे एच हटन. रीड द क्वेश्चन केयरफुली. अर्लियर इट वॉज वर्टिकल सॉलिडारिटी बट नाउ इट हैज बीन रिप्लेस्ड बाई हॉरिजॉन्टल सॉलिडारिटी. सॉलिडारिटी के बारे में किसने कहा है? इफ यू पीपल नो यू कैन गिव द करेक्ट आंसर. वेरी गुड, वेरी गुड. द करेक्ट आंसर इज एम एन श्रीनिवास. इट इज श्रीनिवास हु टॉक्स अबाउट सॉलिडारिटी. आई एम सो सॉरी बट इस क्वेश्चन पेपर का हिंदी वर्जन नहीं है किसी के पास,
सो मैं हिंदी क्वेश्चंस नहीं डिस्कस कर पा रही हूँ. यस वेरी गुड. लेट्स सी द नेक्स्ट वन. इनमें से होमो हायरार्किकस के ऑथर कौन है? दिस इज द मोस्ट इजी क्वेश्चन. द ऑथर ऑफ होमो हायरार्किकस इज लुई दुमो. ये सबको पता है. नेक्स्ट, मैंने रिसेंटली आप लोगों को फ्री फाउंडेशन क्लास में टाइप्स ऑफ फेमिनिज्म के स्कूल्स पढ़ाए थे. लेट मी सी इसका करेक्ट आंसर आप लोग दे पाते हैं कि नहीं. इनमें से कौन सा फेमिनिस्ट स्कूल ये बोलता है कि सोसाइटी पेट्रियार्कल होता है एंड मेन बेनिफिट फ्रॉम द सबॉर्डिनेशन ऑफ वेमेन. पेट्रियार्की किसका कीवर्ड था और मेन को कौन एनिमी मानते थे? इफ यू पीपल नो द आंसर यू विल गिव मी द करेक्ट आंसर एज वेल. वेरी गुड. I don't have this question paper in Hindi version, so please don't keep spamming. मैं कहाँ से लाऊं अगर नहीं है मेरे पास? Very good. The correct answer is radical. Let's see the next one. Read the question very, very carefully. The ideologies which serve as unifying influence in bringing social cleavages within plural societies, creating national awareness, political consensus, etc. ध्यान से पढ़ो. कुछ ऐसे आइडियोलॉजीज जहाँ पे अलग अलग लोग जो एक प्लूरल सोसाइटी में रहते हैं वो सब एक साथ आ जाते हैं, पॉलिटिकली एक ही चीज मानना शुरू कर देते हैं. प्रोसेस ऑफ नेशनलिज्म, प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन, प्रोसेस ऑफ एसिमिलेशन, प्रोसेस ऑफ पॉलिटिसाइजेशन. ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है एंड इट्स अ वेरी कंसेप्चुअल क्वेश्चन एज वेल. रीड द क्वेश्चन केयरफुली. देर आर टू ऑप्शन इन विच यू कैन गेट कन्फ्यूज, बट इट इज इंपॉर्टेंट फॉर यू पीपल नॉट टू गेट कन्फ्यूज. क्रिएटिंग नेशनल अवेयरनेस, देखो ध्यान से देखो क्वेश्चन में आपको नेशनल अवेयरनेस एंड पॉलिटिकल कंसेंसस की बात बोला गया है. एसिमिलेशन कैसे होगा? एसिमिलेशन में नेशन की कोई बात नहीं होती है. द करेक्ट आंसर इज प्रोसेस ऑफ नेशनलिज्म. नेशन में जब सब लोग एक तरीके जैसे सोचना शुरू कर देते हैं, पॉलिटिकली भी वो लोग एक मत में मानना शुरू कर देते हैं, तो फिर उसका आंसर हमारा प्रोसेस ऑफ नेशनलिज्म होगा, नॉट एसिमिलेशन. एसिमिलेशन में ग्रुप आइडेंटिटी के बारे में बात होती है. क्लियर? नेक्स्ट, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग मूवमेंट्स इज एसोसिएटेड विद द पेजेंट मूवमेंट्स ऑफ इंडिया? इनमें से पेजेंट मूवमेंट कौन सा है? कंज्यूमर एंड एथनिक मूवमेंट्स, तेलंगाना एंड मोपला मूवमेंट्स, दलित एंड द्रविडियन मूवमेंट्स, SNDP एंड शरारा मूवमेंट्स. इनमें से कौन सा मूवमेंट हमारे इंडिया में पेजेंट के साथ एसोसिएटेड है? रीड द क्वेश्चन केयरफुली. वेरी गुड. द करेक्ट आंसर इज तेलंगाना एंड मोपला मूवमेंट्स. वेरी गुड. हु अमंग्स द फॉलोइंग सोशियोलॉजिस्ट हैज डिफाइंड द कॉन्सेप्ट ऑफ सोशल स्ट्रेटिफिकेशन एज हॉरिजॉन्टल डिविजन ऑफ सोसाइटी इंटू हायर एंड लोअर यूनिट्स? ध्यान से पढ़ो. सोसाइटी में जो हमारे सोशल स्ट्रेटिफिकेशन होते हैं उसमें हॉरिजॉन्टल डिविजन में कुछ हायर यूनिट्स होते हैं, कुछ लोअर यूनिट्स होते हैं. ये किसने कहा था? विलियम एफ ऑकबर्न, रेमंड मुरे, मेयर निमकॉफ, पैस्कल जिसबर्ट. ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ो. क्वेश्चन नंबर 264. रीड इट केयरफुली. वेरी गुड. Very good. I can see many of you are going with William F. Ogburn, जो कि गलत है. Obviously, Ogburn ने कोई भी social stratification में काम नहीं किया था, guys. So even in guesswork, you are making it wrong. Yes, even I am a little confused, but I still feel it can be Raymond Murray, जिन्होंने higher or lower units के बारे में कहा था. But definitely not Ogburn, यहाँ पे जो answer marked है. It might be either Murray or Nemkov. I'm not very sure. Even I'm a little confused. I'll let you people probably know in the comments after class. Or maybe in the next class, I'll remind you people about this. Yes? So I'm not going with the final answer. Achha, let's see the next one. Next question is very, very important. Kyunki iska answer hum unexpectedly dene wale hain. Sociologists mein se inme se kisne kaha tha ki unstratified society jahan pe sare log equal hote hain is a myth. Yani ki koi bhi society completely equal ya completely unstratified nahi hota hai. Kinsley Davis, P.A. Sorokin, Lundberg, Melvin M. Tumin. Tell me who said this. Very good. Again, in this question, many of you might think that the answer will be Kinsley Davis, क्योंकि Davis and Moore ने हमें एक functional stratification के बारे में कहा था. However, the correct answer is Sorokin, guys. इसलिए मैंने आपसे कहा
in this question, this the answer is going to be unusual and unexpected. The correct answer is Sorokin. ये Sorokin का line है जहाँ पे उन्होंने कहा था कि unstratified society is a myth. So please note down this quotation. Yes, very good. Which of the following causal factors of social differentiation are identified by Talcott Parsons? Talcott Parsons ने कहा था कि इसके basis पे हम society में अलग अलग लोगों के बीच differences draw कर सकते हैं. यहाँ पे इनमें से एक तो key word है Talcott Parsons का. So let me see how many of you identify that. Very good, very good. The correct answer is expectations. Very good. Remember, it is Talcott Parsons जिन्होंने role expectations के बारे में कहा था in his social stratification theory. कि कौन से रोल से क्या एक्सपेक्टेड है उसके हिसाब से सोसाइटी में स्ट्रेटिफिकेशंस होता है. सो एक्सपेक्टेशन इज अ की वर्ड फॉर Talcott Parsons. द रीजन वी आर गोइंग विथ नंबर डी. लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. वेरी इजी. इनमें से किसने कहा था सोशल स्ट्रेटिफिकेशन इज नथिंग बट इंस्टीट्यूशनलाइज्ड इनइक्वालिटी. सोसाइटी में जब भी सोशल स्ट्रेटिफिकेशन या फिर इनइक्वालिटी को हम एस्टैब्लिश कर देते हैं, इंस्टीट्यूशनलाइज कर देते हैं, दैट इज व्हेन सोसाइटी में इनइक्वालिटी आता है. कॉस्ट्यूम्स ही टॉक्स अबाउट इन द प्रोसेस ऑफ सोशलाइजेशन और जेंडर रोल्स. वेरी गुड, वेरी गुड. दोज ऑफ यू आर कॉपिंग, बाकी के आंसर्स आपको नहीं पता होगा. जो लोग कॉपी नहीं कर रहे हैं, यू विल नो इट. दिस इज ऑल्सो देयर इन माई क्लास ऑन कास्ट एंड क्लास का की वर्ड. सो प्लीज गो एंड वॉच दैट. द करेक्ट आंसर इज किन्सले डेविस. वेरी गुड. द एटिमोलॉजी ऑफ कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रेटिफिकेशन इज एसोसिएटेड विथ विच डिसिप्लिन. स्ट्रेटिफिकेशन शब्द हमारा कौन से डिसिप्लिन से आता है? मॉर्फोलॉजी, जियोलॉजी, टेक्सोनॉमी, एंथ्रोपोलॉजी. ये तो बहुत आसान है, आपको पता ही होगा. स्ट्रेटिफिकेशन गाइस, सोसाइटी में अगर स्ट्रेटिफिकेशन है, अलग अलग स्ट्रेटास में हमारा सोसाइटी डिवाइडेड है, ये कहां से आता है? क्वेश्चन नंबर 268. वेरी गुड. मेनी ऑफ यू आर एक्चुअली गिविंग द करेक्ट आंसर. यस, आई वॉन्ट टू नो ये मॉर्फोलॉजी कैसे होगा. हाउ आर यू पीपल ब्रिंगिंग इट फ्रॉम मॉर्फोलॉजी? मॉर्फोलॉजी के साथ क्या लेना देना है इसका? द करेक्ट आंसर एसोसिएटेड विद द डिसिप्लिन बोला है, यानी कि कोई एक पर्टिकुलर डिसिप्लिन में इसके बारे में हम बात करते हैं. यस, द करेक्ट आंसर इज जियोलॉजी, जहां पे हमारे अलग अलग स्ट्रेटास की बात होती है, लेयर्स की बात होती है, जो आप लोग पेपर वन में भी पढ़ते हैं. एटमोस्फियर होता है, स्ट्रेटोस्फियर होता है. आई होप यू पीपल नो दीज थिंग्स. यस, नेक्स्ट. इनमें से किसने कहा था कि स्ट्रेटिफिकेशन में दो चीजें बहुत पावरफुल होता है, क्लास और स्टेटस. स्ट्रेटिफिकेशन थियरी में क्लास और स्टेटस पे किसने फोकस किया था? इफ यू पीपल नो, यू कैन गिव द करेक्ट आंसर. पेरेटो, वेबर, मिल्स, लास्वेल. वेरी इजी अगेन. इफ यू पीपल नो हु फोकस्ड ऑन क्लास एंड स्टेटस. वेरी गुड. द करेक्ट आंसर इज मैक्स वेबर. नेक्स्ट क्वेश्चन. Like sex differentiation, age is one of the ties that find people together as well as one of the barriers that keep them apart. Age ke baare mein kisne baat kiya tha when it comes to stratification theories? This is also an uncommon question. Robert Bietsted, Margaret Mead, P.K. Hatt, C.C. North. Let me see if you people can guess, because this is quite uncommon. Even I have not seen this question before in any paper. Yes, I think it would be one of the uncommon guys only out of these people, because had these been the other people, I would have at least known ki inme se kisne kaam kiya tha is pe. Yes. Okay, seems like other people are also confused. Okay, some students are saying ki Hatt hoga, they are quite confident. Okay, I'm going with Hatt, but then in case there is any changes, I'll let you know in the comment box. So, agar koi changes hai, isme main bata dungi. As of now, we are going with this. Margaret Mead, kam hi chances hai Margaret Mead iske baare mein bolne ke liye. Yes? Acha, next.
सोशल स्ट्रैटिफिकेशन की थियोरी में इकोनॉमिक डिटरमिनिज्म के साथ हम लोग किसे रिलेट करते हैं? सोरोकिन, किंसले डेविस, कार्ल मार्क्स, टैलकट पार्सन्स। इकोनॉमिक डिटरमिनिज्म थियोरी किसका कीवर्ड है, ये जानने से आपका आंसर मिल जाएगा। हु इज द वन हु इज एसोसिएटेड विद द वर्ड इकोनॉमिक डिटरमिनिज्म? वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज कार्ल मार्क्स। लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्यान से देखो। इनमें से अमर्त सेन ने एक कॉन्सेप्ट दिया था जहां पे उन्होंने औरतों के इनविजिबिलिटी के बारे में बोला था कि इकोनॉमी में बहुत सारे औरत हमें नहीं दिखाई देते हैं। व्हाट इज द टर्म दैट ही गिव्स? प्रोफेशनल इनइक्वालिटी ऑफ वुमेन, नेटालिटी इनइक्वालिटी ऑफ वुमेन, डिस्क्रिमिनेशन ऑफ वुमेन, मिसिंग वुमेन। वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज मिसिंग वुमेन, वेरी कॉमन क्वेश्चन। इनमें से कौन सा फेमिनिज्म के बारे में ये क्वेश्चन बोल रहा है? रीड द क्वेश्चन केयरफुली। फेमिनिज्म व्हिच टेंड्स टू रिजेक्ट द क्लेम दैट देयर इज अ सिंगल थियरी। फ्री में मैंने फेमिनिज्म अभी रिसेंटली दो बार आप लोगों को पढ़ाया है, सो ये चीज आपको बताना है कि कोई भी सिंगल थियरी फेमिनिज्म के लिए नहीं हो सकता। कोई भी सिंगल यूनिटरी एसेंस कॉन्सेप्ट ऑफ वुमेन नहीं होता है, देयर आर मल्टीपल वर्जंस। इसका क्या होगा करेक्ट आंसर? पोस्ट मॉडर्न फेमिनिज्म, ब्लैक फेमिनिज्म, सोशलिस्ट फेमिनिज्म, रेडिकल फेमिनिज्म। वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज पोस्ट मॉडर्न। अगर नहीं देखा है फेमिनिज्म का क्लास, प्लीज गो टू अनअकैडमी। अनअकैडमी में मेरे प्रोफाइल में जाके ओपन स्पेशल क्लासेस, ओपन स्पेशल क्लासेस, और स्पेशल क्लासेस में सारे फाउंडेशन क्लासेस जाके देखिए। फॉर ऑल दो स्टूडेंट्स जो आप लोग ये सारे इजी क्वेश्चंस भी आंसर नहीं कर पा रहे हैं, दे आर ऑल फ्री। स्पेशल क्लासेस में जो फाउंडेशन क्लासेस हैं वो सारे के सारे फ्री हैं, सो प्लीज वॉच देम। कैटेगराइजेशन इन टर्म्स ऑफ जेंडर फॉर आर्टिफिशियल गैप क्रिएटेड बिटवीन मैन एंड वुमेन। जो हम लोग जेंडर के कैटेगरीज बनाते हैं जहां पे आर्टिफिशियली हम लोग मैन और वुमेन के बीच इनइक्वालिटी या फिर एक तरीके का गैप क्रिएट करते हैं, इसे क्या बोलते हैं? जेंडर इनजस्टिस, जेंडर इनइक्वालिटी, जेंडर डिस्पैरिटी, जेंडर पोलराइजेशन। क्वेश्चन नंबर 255, जो गैप होता है जेंडर्स के बीच उसे हम लोग सोशियोलॉजी की भाषा में क्या बोलते हैं? वेरी गुड, मोस्ट ऑफ यू गेव द रॉन्ग आंसर। वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज जेंडर डिस्पैरिटी। जेंडर इनइक्वालिटी नहीं होता है, जेंडर डिस्पैरिटी होता है। दैट शोज कि आप लोग डायरेक्टली कॉपी पेस्ट कर रहे हो। जिसने भी इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व किया है वो तो था ही कधा, अभी आप लोग उसी के प्रोसेस को फॉलो कर रहे हो सारे इजी क्वेश्चंस गलत करके। नेक्स्ट, नेहरू का जो पंचशील जो एक पूरा उनका स्कीम था वो कौन से पॉलिसी में बेस्ड था? पॉलिसी ऑफ एसिमिलेशन, पॉलिसी ऑफ इंटीग्रेशन, पॉलिसी ऑफ आइसोलेशन, कल्चरल डिफ्यूजन। ये क्वेश्चन हमने 1000 MCQs में भी किया है, सो विद दैट रिगार्ड यू पीपल शुड बी नोइंग इट। वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज पॉलिसी ऑफ इंटीग्रेशन, जहां पे उन्होंने बोला था कि सब लोगों को एक साथ मिलके जुलके रहना है बिना झगड़ा किए। यस, वेरी गुड। ये कौन से कॉन्सेप्ट के फीचर्स हैं अकॉर्डिंग टू एम एन श्रीनिवास? एजुकेशन, हाई इनकम, एडेप्टेशन ऑफ ए लाइफ ऑफ स्टाइल डिफरेंट फ्रॉम ट्रेडिशनल, अर्बनाइजेशन, ड्रॉपिंग ऑफ ट्रेडिशनल रिचुअल एक्ट्स। ये एम एन श्रीनिवास ने क्या कहा था? ये सारे चीजें कौन से कॉन्सेप्ट के फीचर्स हैं? अर्बनाइजेशन, वेस्टर्नाइजेशन, सेक्युलराइजेशन, मॉडर्नाइजेशन। ध्यान से पढ़ो क्वेश्चन को, रीड इट केयरफुली, बिकॉज यहाँ पे एक छोटा सा ट्विस्ट है। ट्विस्ट ये है कि श्रीनिवास ने बोला था इंडिया में जब वेस्टर्नाइजेशन हुआ था वही इंडिया के लिए मॉडर्नाइजेशन भी था। देयरफोर आंसर मॉडर्नाइजेशन नहीं होगा, आंसर वेस्टर्नाइजेशन हो जाएगा, क्योंकि इंडिया में वेस्टर्नाइजेशन ही मॉडर्नाइजेशन था। क्लियर? Again, another quotation from M.S. Srinivas. Let us see what is it. It is an inclusive, complex, and many-layered concept. It covers a wide range from Western technology at one end to experimental method of modern science, modern historiography, complexity, etc. ये चीज़ M.S. Srinivas ने कौन से concept के साथ relate किया था? एक्सपेरिमेंटल मेथड ऑफ मॉडर्न हिस्टोरियोग्राफी, प्रोसेस ऑफ वेस्टर्नाइजेशन,
प्रोसेस ऑफ मॉडर्नाइजेशन स्प्रेड ऑफ मॉडर्न साइंस. नाउ इस क्वेश्चन में आंसर हमारा मॉडर्नाइजेशन हो जाएगा, जहां पे वेस्टर्नाइजेशन इंक्लूड किया जा रहा है. आर यू अंडरस्टैंडिंग? इन दिस वेस्टर्नाइजेशन इज अ पार्ट ऑफ मॉडर्नाइजेशन. यस. Next, which of the following is associated with the statement that the manifestation of institution of male dominance, जहाँ पे women, children, ये सारे लोग male के under दबाव में होते हैं, वो concept क्या होता है? Oligarchy, hierarchy, patriarchy, theocracy. Male dominance का दूसरा word क्या है? ऐसा society जहाँ पे males dominate करते हैं. Very good. The correct answer is patriarchy. Very good. Let's see the next one. Question number 260 is asking you, इनमें से कौन से sociologist ने कहा था कि Dalit identity is primarily political and hence the orientation is militant and rebellious. Dalit identity ज्यादातर political होते हैं, इसीलिए वो militant बन जाते हैं और rebellious भी बन जाते हैं. This is again a quotation, kind of a quotation. So let's see who must have given this. But in the meantime, you can guess it. Primarily political. Yes. I have a feeling इनमें से IP देसाई ने तो काम नहीं किया होगा. It can be woman or because TK woman ने types of communalism पे बात की है, so maybe in that regard or maybe MSA Rao. So let's see which of this will be correct. Because rebellion was one of the communal acts. Okay, I could not find anything on the internet based on this quotation. So what do you people think about this? TK woman, many of you are saying it can be TK woman, but since I'm little bit in doubt, मुझे भी लग रहा है TK woman ही होगा, लेकिन internet पे मैंने अभी search किया, मुझे कुछ मिला नहीं इस पे. So maybe it can be MSA Rao as well. So we'll let you people know. इस क्लास के बाद I'll let you people know in the doubt section or maybe in the next class. Clear? Since I'm not 100% sure, but मुझे लग रहा है कि हो सकता है TK woman. Yes? अच्छा, B.R. Ambedkar का ये जो पंचसूत्र थे, ये कौन से कॉन्सेप्ट के साथ रिलेटेड था? सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट, महार सत्याग्रह, रिलीजियस मूवमेंट, रिफॉर्म मूवमेंट. ये पंचसूत्र के बारे में कहां बोला था या फिर कौन से मूवमेंट के कॉन्टेक्स्ट में बोला था अंबेडकर ने? यस, वेरी गुड. मोस्ट ऑफ यू आर गिविंग करेक्ट आंसर. फर्स्ट ऑफ ऑल, इनमें से आपको जानना होगा दैट अंबेडकर इज समबडी हु इज एसोसिएटेड विद मेनी मूवमेंट्स इन इंडिया, इंक्लूडिंग सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट, टॉकिंग अबाउट द दलित्स एटसेट्रा. However, you people need to see that Panchasutras talk about specific five principles, जहां पे उन्होंने अपलिफ्टमेंट ऑफ ह्यूमन या फिर मोर लाइक अपलिफ्टमेंट ऑफ दलित्स विद इन हिंदू सोसाइटी के बारे में बात किया था. यस. नाउ इन दिस कॉन्टेक्स्ट यू पीपल नीड टू नो कि सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट जो था इज अ लार्जर मूवमेंट, जहां पे सिर्फ अंबेडकर नहीं थे पर इनके अलावा और भी काफी सारे लोग थे, लाइक नायकर थे हमारे, फिर देयर आर सो मेनी मोर पीपल हु वर इंडल्ज्ड विद दिस मूवमेंट. हाउएवर, इफ वी स्पेसिफिकली टॉक अबाउट द महार सत्याग्रह और द महार मूवमेंट, दैट इज समथिंग दैट इज वेरी मच डायरेक्टली रिलेटेड टू अंबेडकर, वेर ही लेड अ प्रॉपर मूवमेंट for getting access to a public tap. So as per that, I think the answer should be more like the Mahar Satyagraha, but let me know if you people differ in this. हिंदी के DSSBP के कोई क्लासेस होते हैं? आई डोंट नो, क्योंकि मैं हिंदी में नहीं पढ़ाती, तो मुझे नहीं पता अगर हिंदी में भी कोई क्लासेस होते होंगे. सी, सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट एक बड़ा ब्रॉड मूवमेंट है जहाँ पे बहुत सारे लोग थे, इट्स नॉट वन मूवमेंट. Yes, but Mahar Satyagraha is specifically related to Ambedkar. So with that context, I'm saying that it's more correct if we go with Ambedkar in this. Clear? Acha.
Maybe after this class, you people can also see if there are any notes on Panchasutras. In case I find, I will also attach it later. पंचसूत्रस बेसिकली पूरा प्रिंसिपल्स था, फाइव सेट्स ऑफ प्रिंसिपल, जहां पे उन्होंने कहा था कि देयर नीड्स टू बी इक्वालिटी फॉर दलित्स विद इन हिंदुइज्म. एनीवे लेट्स सी द नेक्स्ट वन. इन केस देयर इज एनी चेंजेस और मोर इंफॉर्मेशन आई लेट यू पीपल नो इन द नेक्स्ट क्लास. लेट्स सी द नेक्स्ट वन नाउ. The mobilization of a political system in a system analysis sense and the military mobilization is associated with the concept of, ध्यान से पढ़ो, एक political system में अगर लोग mobilize हो रहे हैं और यहाँ पे military तरीके से लोग mobilize कर रहे हैं, तो फिर हम लोग उसे क्या theory के साथ relate करेंगे? Production mobilization, political mobilization, societal mobilization, industrial mobilization. Now I think इस question का answer already question में दिया हुआ है, because it's talking about political mobilization, right? So option B will be the correct answer. Next, again ध्यान से पढ़ो, एक welfare state बनाने का primary objective या motive क्या होता है? Military strength बढ़ाने के लिए, एक fear create करने के लिए, security maintain करने के लिए, maintaining unquestioned obedience to the law of the state, promoting happiness and readjusting incomes to provide the less privileged. I think iske definition mein hi iska answer hai. For those students who know, very good, very good. To those students who know what is the correct answer, because obviously iska jo welfare state ka hamara definition hai is coming from that. Very good. The correct answer is number D. That is, it promotes happiness. जो लोग गरीब होते हैं society में, जो लोग needy होते हैं, उनको ज़्यादा provide करता है welfare state में. Yes. Recently I taught you people this on an academy plus. I hope you people have attended that. Ideas of purity and pollution, जो Hinduism में हमें दिखाई देता है, वो Hinduism के कौन से aspect में आता है? Remember recently एक student ने मुझे इस पे doubt पूछा था. And I remember somebody in the Unacademy Plus class had asked a doubt on this. So let's see. Purusharthas, Samskaras, Purusha Shukta or Trivargas. Ye jo purity or pollution ke rules hote hain, ye kaate hain under Samskaras or duties basically or rituals. So the correct answer is number B. Next. पुरुष सूक्त कैसे होगा? पुरुष सूक्त इज अ नेम ऑफ अ चैप्टर. ये एक चैप्टर का नाम है, रिचुअल का नाम नहीं है, जहां पे कास्ट के बारे में बोला है. यहाँ पे आइडियाज ऑफ प्योरिटी पोल्यूशन बोला है. सो रीड द क्वेश्चन केयरफुली. नेक्स्ट, इनमें से किसने ये किताब लिखा है? द फिलोसफी ऑफ सोशल साइंसेस, वेरी फेमस बुक फ्रॉम इंडियन परस्पेक्टिव. यस, written by one of the major thinkers. I am expecting you people to give the correct answer in this. Philosophy of social sciences book kiski hai? Very good, many of you are guessing the correct answer. द करेक्ट आंसर इज राधा कमल. गाइज, ये हमारे लिए एक मेजर थिंकर हैं, तो मेजर थिंकर के बुक्स तो आप लोगों को याद करने पड़ेंगे. नेक्स्ट, के एम कपाड़िया को हम लोग फेमसली कौन से चैप्टर में पढ़ते हैं? जो व्हेनेवर वी स्टडी हिम इन सोशोलॉजी, हम लोग उनको किस बारे में स्टडी करते हैं? इंडस्ट्री, एजुकेशन, कास्ट, मैरिज, फैमिली, किनशिप, विलेज, कास्ट, सिटी, कास्ट, ट्राइब, फैमिली. Very good. What happened? Question number 247. Oh, I'm so sorry. I missed question number 247. Let's do this. The concept of Veda ka matlab kya hai? Again, an easy question. Veda ka concept ka matlab kya hota hai? Veda means knowledge. For those students who don't know, it is not ideals. The correct answer is knowledge. Yes. Very good. Let's see the next one. Yes. K.M. Kapadia ko hum log family, marriage, kinship ke context mein study karte hain. Very good. Next. ध्यान से पढ़ो, ए आर देसाई ने हमारे इंडिया में डायनामिक्स ऑफ नेशनलिज्म पे बहुत ज्यादा काम किया है. आपको बताना है ये कौन से बुक में उन्होंने बताया है. रूरल सोशियोलॉजी इन इंडिया, पेजेंट स्ट्रगल्स इन इंडिया, सोशल बैकग्राउंड ऑफ इंडियन नेशनलिज्म, रूरल इंडिया इन ट्रांजिशन. ए आर देसाई ने नेशनलिज्म पे कौन सा किताब लिखा था? इनफैक्ट ये सारे बुक्स भी देसाई के ही हैं, जस्ट टू लेट यू पीपल नो.
Very good. The correct answer is social background of Indian nationalism. Yes. Let's see the next one. Question number 251 basically आपको एक law के बारे में पूछ रहा है. They are asking you suppression of immoral traffic women and girls act of 1956 का major aim क्या था. If you people know the meaning of trafficking तो फिर question में ही हमारा answer दिया हुआ है. Let me see how many of you see. Legalizing abortion on the ground of physical and mental health, protection of women from becoming abducted to compel to become sex workers, stopping various types of crimes against women, providing justice to women involving family disputes. Very good. The correct answer is number B, क्योंकि trafficking के बारे में है ये, right? Trafficking means जिसे हम लोग बोलते हैं तस्करी in हिंदी. I hope this is the correct spelling. I don't know the correct spelling of taskari, but I hope you are understanding where people are bought and sold. So the correct answer is number B. Yes. Let's see question number 252. NCW, yani ki National Commission of Women ka major objective kya tha? Economic development of women, educational development of women, safeguarding of women's rights and promotion of their interests, welfare of women through health and awareness. नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन क्यों बना था, क्या पर्पस है उसका. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज सेफगार्डिंग वुमेन्स राइट्स और उनके इंटरेस्ट को भी सपोर्ट करेंगे. लेट्स सी द नेक्स्ट वन. इनमें से कौन से थिंकर को हम लोग जब क्लास के कॉन्सेप्ट को पढ़ते हैं तो लाइफ चांसेस की वर्ड के साथ एसोसिएट करते हैं. लाइफ चांसेस इज अ की वर्ड फॉर विच ऑफ द थिंकर, कार्ल मार्क्स, मैक्स वेबर, Wilfredo Pareto, Talcott Parsons. Life chances as a concept is related to, very good. The correct answer is Max Weber. There are three types of rules or authority by Max Weber. आपको बताना है इनमें से वो rules और authority को Max Weber क्या बुलाते हैं. ये types of authority legitimate होते हैं, specific होते हैं, exclusive होते हैं, exceptional होते हैं. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज लेजिटिमेट. ये सारे लेजिटिमेट होते हैं इसीलिए हमें रूल्स या अथॉरिटी के साथ हम मानते हैं. स्पेसिफिक, एक्सक्लूसिव या फिर एक्सेप्शनल नहीं होगा. यस, नेक्स्ट क्वेश्चन इज वेरी इजी. रिसेंटली वी हैव स्टडीड दिस इन द फाउंडेशन क्लास. थियरी ऑफ लेजर क्लास किताब किसकी है. वेरी इजी, वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज थॉर्स्टिन वेबलिन, जिन्होंने लेजर थियरी दिया है. नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं. Who said that in a perfectly free society there would be a constant and free circulation of elite? Circulation of elite theory किसका है अगर आपको पता है, then also you can give the correct answer. Even then you will give me the correct answer. Very good. The correct answer is Wilfredo Pareto, who talks about some kind of circulation of elites in his theory of एलिट, जहां पे वो फॉक्सेस और लायंस के बारे में बात करते हैं. क्लियर. नेक्स्ट, इनमें से किसके साथ हम एसोसिएट करते हैं जिन्होंने पावर और नॉलेज पे स्टडी किया है. उन्होंने बोला है कि सोसाइटी में अगर आपको पावर के बारे में स्टडी करना है उसको नॉलेज के साथ रिलेट करना होगा. सो पावर और नॉलेज के डिबेट में हम लोग कौन से थिंकर को स्टडी करते हैं. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज मिशेल फुको. These are all easy questions. अभी next वाला देख लेते हैं. इनमें से author of the book Power Knowledge Selected Interviews कौन है. See, read it very carefully. यहां पे आपको book का नाम पूछा है, not theory. Power or Knowledge Selected Interviews is a book by who? Very good. Very good. Many of you are guessing right. वेरी गुड. नाउ मेनी ऑफ यू माइट थिंक, अरे पावर और नॉलेज पे तो फूको ने बोला है, बट क्या किताब भी उन्होंने लिखा है. यस, किताब भी फूको का भी है. 1972 से लेके 1977 में जितने भी उनके लेक्चर्स थे वो सारे इसमें आते हैं. क्लियर. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग आर ऑब्लिगेटरी फंक्शंस ऑफ नेशन स्टेट. अगर यानी कि कोई जगह एक नेशन स्टेट है तो इसको ये फंक्शन करना ही पड़ेगा. Protecting the rights of citizens and external danger, organizing voluntary functions, सबको impart करना education, protecting the aged and the poor. एक nation state का mandatory responsibility इनमें से क्या होगा.
Very good, very good. The correct answer is protecting the rights of citizens. Citizens के right को protect करना है plus external danger से भी लोगों को बचाना है. Yes. The powerful and the powerless have different interests and these differences may lead to conflict. ये कौन सा perspective बोलता है? Recently on an academy special classes मैंने आपको perspectives पढ़ाए हैं. So with that logic you people need to know the answer. सोसाइटी में कुछ लोग पावरफुल होते हैं, कुछ लोग पावरलेस होते हैं. अभी आपको बताना है कि ये कौन सा पर्सपेक्टिव बोलता है. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज मार्क्सिस्ट और कॉन्फ्लिक्ट पर्सपेक्टिव. क्लियर. पावर रिलेशनशिप्स इंक्रीजिंगली कट अक्रॉस नेशनल बाउंड्रीज. सम लूज देयर कैपेसिटी टू एक्ट इंडिपेंडेंटली. अगर सोसाइटी में जो नेशनल बाउंड्रीज होता है, मान लो ये हमारा इंडिया है. ओके, वेरी बैड मैप ऑफ इंडिया. अब इंडिया का ये हमारा फिजिकल बाउंड्री है. अगर कोई पावर फिजिकल बाउंड्री को कट अक्रॉस करके जाता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? वेरी गुड, वेरी गुड. द क्वेश्चन इज और द आंसर इज ग्लोबलाइजेशन. क्योंकि ग्लोबलाइजेशन में नेशनल बाउंड्री का जो इंफ्लुएंस होता है वो कम हो जाता है. नेशनल बाउंड्री का कॉन्सेप्ट बिल्कुल ही चला जाता है. यस, वेरी गुड. नेक्स्ट, Which of the following has been regarded the very essence of Indian caste system by G.H. Hutton? I remember ये question आया था last time कर्नाटका के set paper में भी. G.H. Hutton ने कहा था कि यही चीज हमारे Indian caste system का सबसे important चीज होता है. Restrictions on food habits, rule of endogamy, restrictions on occupational choice, socio-religious disabilities. सबसे important या फिर सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया हमारे इंडिया के कास्ट सिस्टम का क्या बोला था उन्होंने. जे एच हटन के बारे में बात हो रही है. क्वेश्चन नंबर 226. प्लीज सी द नंबरिंग केयरफुली गाइस. क्वेश्चन नंबर 226 में यस, मेनी ऑफ यू हैव एक्चुअली गिवन द करेक्ट आंसर. द करेक्ट आंसर इज नंबर सी. इट इज नॉट रूल ऑफ एंडोगेमी बट नंबर सी, रेस्ट्रिक्शंस ऑन ऑक्यूपेशनल चॉइस. Just in case, let me see if there is anything. I remember there was a free article available. उसमें आपको मिल जाएगा ये चीज. अगर आप लोगों को नहीं पता, you can just search caste by G.H. Hutton. और वहां पे G.H. Hutton का जो थोड़ा बहुत पार्ट है वो आप लोगों को मिल जाएगा. What he talks about and what is the thing that he focuses upon. Let me see if I can find that line. Okay, now. Okay. There's a very big revelation actually. इसका correct answer number C नहीं होगा. I knew it because I was little doubtful. Thank God I checked it. इसका correct answer हो जाएगा guys, restrictions on food habits. कैसे? देख लेते हैं. देखो, ध्यान से सुनो. J.H. Hutton ने caste system को manaism के साथ relate किया था. Now manaism में mana एक तरीके का set of taboo होता है कि आप ये नहीं कर सकते हो, वो नहीं कर सकते हो. सो उन्होंने कहा था कि कास्ट सिस्टम भी पहले ट्राइबल्स के बीच जब वो लोग मनाइज्म फॉलो करते थे तभी एज अ टैबू आया था. जहां पे ये लोग कुछ पर्टिकुलर चीजें नहीं खाते हैं, कुछ चीजें टच नहीं करते हैं. सो वही चीज फिर आगे जाके कास्ट सिस्टम में चेंज हो गया. और अभी भी लोअर कास्ट अपर कास्ट एक साथ खाना नहीं खाते हैं. सो रेस्ट्रिक्शंस ऑन फूड हैबिट्स इज कंसिडर्ड द मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्ग्यूमेंट, नॉट ऑक्यूपेशन. क्योंकि ऑक्यूपेशन पे थियरी दिया था नेसफील्ड ने. नेसफील्ड को हम लोग पढ़ते हैं ऑक्यूपेशनल थियरी में. क्लियर? यस. कास्ट इन इंडिया, वेरी गुड. क्लियर? अनप्रेडिक्टेबल आंसर, यस. लेट्स सी द नेक्स्ट वन. Out of the following answers, trace what is central in politics. Politics में सबसे important चीज क्या होता है? Policy, law, power, unity. I think this is an easy question. The correct answer is power. Politics में लोग power के लिए ही लड़ते हैं. जैसे Weber भी कहते हैं that parties domination के लिए लड़ते हैं as per Weber as well. Clear? Let's see the next one.
इनमें से किसने ये कहा था कि पॉलिटिक्स हमारे लाइफ का एक अनअवॉइडेबल फैक्ट है, यानी कि इसके बिना हम लोग नहीं रह सकते. दिस इज अनिवार्य, इन हिंदी दैट वी से अनिवार्य, पॉलिटिक्स हमारे लाइफ में होगा ही होगा. नाउ टू दो स्टूडेंट्स हु डोंट नो, प्लीज नो इट, द करेक्ट आंसर इज रॉबर्ट ए दाल. वही हमारे प्लूरलिस्टिक थियोरी वाले. क्लियर? नेक्स्ट, पॉलिटिकल सोशियोलॉजी का बर्थ का हम लोग एक एस्टिमेशन कब लगा सकते हैं? एंड ऑफ 18 सेंचुरी, बिगिनिंग ऑफ 19 सेंचुरी, मिडिल ऑफ 19 सेंचुरी, एंड ऑफ 19 सेंचुरी? पॉलिटिकल सोशियोलॉजी का इमर्जेंस का टाइमलाइन हम लोग कब लगा सकते हैं? वेरी गुड, मेनी ऑफ यू आर गिविंग करेक्ट आंसर. क्वेश्चन नंबर 229, इफ यू पीपल सी पॉलिटिकल सोशियोलॉजी का राइज, हम लोग जनरली देखते हैं विद द कमिंग ऑफ मैक्स वेबर and then also kind of Morton etc. So which timeline do these people belong to? Okay, many people are confused. We can see it as a kind of middle of 19th century. I think this is correct. हम लोग middle के साथ जा सकते हैं. End of 18th century बोलना would be way early, because end of 20th century means, so 18th century means what? 1700s के आसपास, 1700s के आसपास हम नहीं बोल सकते. इसका आंसर आइदर बी होगा या फिर सी होगा. बट देन अगेन आई एम गोइंग विद सी इन केस देयर इज एनी डाउट. आई लेट यू पीपल नो इन द कमेंट सेक्शन और इन द नेक्स्ट क्लास. क्लियर? बट आई फील इसका आंसर सी या बी में से हो सकता है. एंड ऑफ 18th सेंचुरी इज अ लिटिल ट्रिकी, बट अगेन आई एम नॉट श्योर. यस, बी भी हो सकता है. दैट्स व्हाट आई एम सेइंग, इट कैन बी आइदर बी और सी, बट आई डोंट फील डेफिनेटली नंबर ए. यस, अच्छा. Next, it is about power that it occurs when there are differentials in power. यानी कि अगर किसी एक इंसान के पास ज्यादा पावर है, किसी दूसरे इंसान के पास कम पावर है, तो सोसाइटी में आपको क्या दिखाई देता है? गवर्नमेंट, पॉलिटिक्स, स्टेट, कोअर्शन. क्वेश्चन नंबर 230, ध्यान से देखो. दिस इज रिलेटेड टू वेबर. दिस क्वेश्चन इज रिलेटेड टू वेबर. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज कोअर्शन. जब एक इंसान के पास ज्यादा पावर होता है, दूसरे के पास कम होता है, तो वो दूसरे को कोअर्स करता है. यस, नेक्स्ट, मैक्स वेबर के हिसाब से ये कौन सा अथॉरिटी है जहां पे अगर आपके पास बहुत ज्यादा डिवोशन है अपने लीडर के लिए, क्योंकि लीडर के पास एक्सेप्शनल क्वालिटी है, तभी जाके हम लोग बोल सकते हैं कहीं ना कहीं आपका इस तरीके का अथॉरिटी प्रैक्टिस होता है. फॉर एग्जाम्पल, जैसे गांधी, गांधी को लोग फॉलो करते थे बिकॉज पीपल थॉट दैट ही हैज सम रियली कैरिज्मेटिक क्वालिटीज. वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज कैरिज्मेटिक अथॉरिटी. वेरी गुड. ऑल राइट, तुषार इज सेइंग पॉलिटिकल सोशियोलॉजी स्टार्टेड इन 1930s. ऑल राइट, बट दैट्स व्हाट आई नीड टू सी, क्योंकि ये मुझे लग रहा है कोई स्पेसिफिक किताब से कॉपी पेस्ट इन लोगों ने किया है. सो देखना पड़ेगा कौन से क्वेश्चन में इन लोगों ने कॉपी पेस्ट किया है. यस, नेक्स्ट वन, इनमें से किसने बोला था द चांस ऑफ अ मैन और अ नंबर ऑफ मेन टू रियलाइज देयर ओन कम्युनल एक्शन अगेंस्ट द रेजिस्टेंस ऑफ अदर्स. इट्स अ वेरी वेरी कॉमन डेफिनेशन जो सारे के सारे एग्जाम में रिपीट होते हैं. सो आई डोंट वॉन्ट यू पीपल टू गिव मी द रॉन्ग आंसर एट ऑल. बहुत बार रिपीट होती है बहुत सारे एग्जाम्स में. वेरी गुड, यानी कि कोई इंसान अगर अपना पावर एक्सरसाइज करता है किसी दूसरे के विल के अगेंस्ट. वेरी गुड, दिस इज द डेफिनेशन ऑफ पावर और स्टेट बाय मैक्स वेबर. नेक्स्ट, इनमें से नॉन पॉलिटिकल सिस्टम कौन से हैं? रिलीजियस सिस्टम, मिलिट्री सिस्टम, पंचायत, सोवरेन लेजिस्लेचर्स, एजुकेशन सिस्टम, फैमिली, कास्ट, इंडस्ट्री, मिलिट्री, ऑलिगार्की, सिविल सर्वेंट. नॉन पॉलिटिकल, ध्यान से देखो, यानी कि पॉलिटिक्स के साथ कोई लेना देना नहीं होगा. वेरी गुड, वेरी गुड, द करेक्ट आंसर इज नंबर सी. इन्होंने करेक्ट ही मार्क किया था. इट्स फैमिली सिस्टम, कास्ट सिस्टम एंड इंडस्ट्रियल. ये तीनों के तीनों पॉलिटिक्स के साथ नहीं है एसोसिएटेड. नेक्स्ट, टुडेज लास्ट क्वेश्चन, Who among the following is associated with the statement that the history of every society is the history of its ruling class or the ruling elites? I remember ये recently या फिर कोई एक definition class में भी मैंने आपको दिया था. यहाँ पे elites concept के साथ नहीं जाना है. History of every society is the history of ruling class
is a definition related to Karl Marx. So don't go with any other option. I remember ये question हमने बहुत पहले एक बार किया था जहाँ पे I had told you the answer might be Edward Schiele's, but वो नहीं है, मैंने बाद में correct भी किया था. The correct answer is Karl Marx. Yes? Very good. So these are the questions for the day. Thank you so much for joining me. I'm repeating कि telegram में जरूर follow करो मुझे so that सारे class के timings आप लोगों को मिल जाए. It is @ Antara Chak. And those students who want to join an academy plus for the full syllabus, Antara Chak is my referral code while you subscribe to NTA UGC net for any exam related to sociology. Yes? Okay. In case you people have any doubts regarding this exam that is DSSSB PGT, you can ask in the telegram because there are many aspirants of this exam who can help you out. और जो हमारे doubtful questions हैं वो मैं आपको comments में बता दूंगी as well as in the next class. Okay? Bye everyone. See you again soon. मैं आपको बता दूंगी next class कब है. Okay? Bye.